हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए आयुष मंत्रालय द्वारा रेकमेंड की गई रेसिपी को लेकर के आई हूँ और ये एक काढ़ा की रेसिपी है फ्रेंड्स। आज सारी दुनिया कोरोना से जूझ रही है और लोग कई तरह से इससे बचने के उपाय ढूंढ रहे हैं। इस मुश्किल समय में फ्रेंड्स आयुष मंत्रालय ने इस काढ़ा की रेसिपी को रेकमेंड किया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें और इस कोरोना महामारी से थोड़ा निजात पा सके। फ्रेंड्स, हमें चाहिए 1.5 गिलास पानी, 6 कुटी हुई काली मिर्च, 1 चम्मच गुड़, आधा चम्मच हल्दी, 10 से 15 तुलसी के पत्ते, आधा इंच अदरक कुटी हुई, 1 तेज़पत्ता, 5 मुनक्का, 3 लौंग, 2 हरी इलायची और 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी का। तो सबसे पहले एक पैन में पानी डाल करके इसको बॉईल कर लेंगे। जब पानी अच्छी तरह उबल जाए तो इसमें तुलसी के पत्ते डाल देंगे और इसे तब तक उबालेंगे जब तक कि एक अच्छी खुशबू ना आने लगे तुलसी के पत्तों की। तुलसी के पत्ते से अच्छी खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें दालचीनी को तोड़ करके डाल देंगे छोटे छोटे टुकड़ों में, इस तरह से। इसके साथ ही अदरक भी डाल देंगे फ्रेंड्स। तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि अदरक को हमेशा कूट करके ही डालना है। इसको भी थोड़ी देर उबालेंगे। अब इसमें डालेंगे तेज पत्ता, इलायची को इस तरह से खोल करके डालेंगे। इसके साथ ही लौंग डाल देंगे, मुनक्का, काली मिर्च। इन सबको 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच पे पकाएंगे फ्रेंड्स। अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे और इसको भी थोड़ी देर उबालेंगे फ्रेंड्स। फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब हम गुड़ डाल देते हैं इसके अंदर, इसको भी 5 मिनट उबालेंगे। फ्रेंड्स, इसके अंदर मैंने जितनी भी चीज़ें डाली हैं वो सब चीज़ें ज़रूर डालिएगा क्योंकि ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। और इस कोरोना के टाइम में तो और भी ज़्यादा, क्योंकि ये हमें फीवर से, सिर दर्द से, बॉडी में कहीं भी पेन है तो उन सब से हमें बचाएगा फ्रेंड्स। हम इसको ढक देते हैं और करीब 5 मिनट और पकाएंगे, तब तक इसका पानी भी जल कर के आधा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा रेडी हो चुका है। इसमें मैंने जितनी भी चीज़ें डाली हैं फ्रेंड्स वो सब एक आदमी के लिए था, मतलब कि 1 गिलास के लिए। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो उसके अकॉर्डिंग आप इसको बढ़ा सकते हैं। चलिए अब हम इसे छान लेते हैं। फ्रेंड्स, इसका जो मसाला बच जाता है उसे आप फेंके नहीं, इसकी चाय बनाएं, इससे बहुत अच्छी मसाला चाय बनती है। तो फ्रेंड्स, काढ़ा रेडी है, आप इसे पीजिए और कोरोना से दूर रहिए। फ्रेंड्स, इसको गरम गरम ही थोड़ा थोड़ा सिप ले करके पीना है। आप इस काढ़े को 2 बार पी सकते हैं पूरे दिन में, अदरवाइज आप 1 बार भी पियेंगे तो भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों से ये नहीं कहूँगी कि मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि इस रेसिपी को आप शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे ही किसी अच्छे और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।